हेलो फ्रेंड, राहुल ई रिक्शा में आपका स्वागत है। ये देख सकते हैं इस गाड़ी में आवाज़ आ रहा है, आवाज़ का प्रॉब्लम है। आवाज़ आ रहा है तो हम इसे खोल के देखते हैं कि किस चीज़ में प्रॉब्लम है और किस वजह से आवाज़ आ रहा है। ये देख सकते हैं पीछे में है मोटर इसका, और आवाज़ खोलते हैं और दिखाते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड, सी ऑयल नहीं रहने के कारण, ये देख सकते हैं सी ऑयल नहीं रहने के कारण ही इसका पिनियन ख़राब हुआ है। और खोल के अभी हम दिखाते हैं इसको। तो ये देख सकते हैं ये अंदर वाला जो पिनियन है, ये देख सकते हैं ये किस तरीके से कट गया है। और ये वाला भी इसमें दांत में धार हो गया है। और ये देखिए बिल्कुल एकदम बारीक बारीक सा कट गया है। ये देखिए किस तरीके से आवाज़ आ रहा है, देखिए किस तरीके का आवाज़ है। और नया वाला आपको दिखाते हैं और वो कैसा है। ये देख सकते हैं ये नया वाला है, और इसमें देखिए ये किस तरीके से ये है। देखिए इसमें कितना साफ साफ झलक रहा है। और इसमें देखिए ये वाला पिनियन देखिए कैसे ये कटा हुआ है, बिल्कुल बारीक चूरा हो चुका है। देखिए इधर से भी देखिए चूरा हो चुका है। और इसमें देखिए ये कैसा है। ये नया वाला है मंदिर, और पिनियन भी बहुत बोलते हैं। और ये पुराना वाला है, देख सकते हैं किस तरीके का है। और ये बैक पिनियन है, ये देख सकते हैं किस तरीके से ये जितना भी घाट है टूट गया है और कट गया है। ये भी देखिए। और ये कहीं भी रास्ते में रुक सकता था गाड़ी, वो तो कस्टमर को लगा कि कोई प्रॉब्लम है, थोड़ा बहुत दिखा लेते हैं। ये देख सकते हैं। और पिछले वीडियो में हम दिखाए भी हैं ये बदल के, तो आप देख सकते हैं उसमें कि क्या आवाज़ था और क्या प्रॉब्लम था। उसमें देखिए टूट के पूरा चूर हो चुका है। और नया वाला ये सेट करने वाले हैं। ये देखिए ये किस तरीके से इसमें, ये देख सकते हैं हमने बोन टाइट लगा दिया है। और इसे फिटिंग करेंगे। और फिटिंग करने वक्त इस चीज़ का ध्यान रखना है कि मंदिर किस तरफ रहे। और मंदिर हमेशा इस तरफ की ओर रहेगा, जो कि तरीके से इसमें मंदिर लगेगा, इस तरीके से देख सकते हैं। और बोन टाइट लगा के फिटिंग करना है, ये देख सकते हैं। और सभी नट को कर देंगे। इसी में 12 नंबर का बोल्ट रहता है, इसमें 14 नंबर का है। ये देख सकते हैं सभी नट को इस तरीके से लगा सकते हैं। लगाना है बढ़िया। और इसमें एलएनटी सिस्टम आता है, लेकिन इसमें 10 नंबर बोल्ट सिस्टम है। सभी नट को लगा देंगे। ना देखिए फ्रेंड, अगर इस चॉकलेट को बदलना हो तो 9-10 रिंच से इसको पहले खोलना है, इसको ढीला कर देना है।
इसको खोल देना है। उसके बाद टॉर्च वाला प्लास से इस तरीके से इसको फंसाना है। बड़ा परेशानी हुआ इसमें। इस तरीके से इसे निकालना है। उसके बाद इस प्लास से भी आप निकाल सकते इस तरीके से निकाल लेना है। देखिए ये किस तरीके से कटा हुआ है। और ये नया वाला इंस्टॉल करेंगे। देखिए ये कम, ये भी हिलता है क्योंकि ये ढक्कन में भी दाग आ चुका है। और ये देखिए जियो फैन के पहले भी जियो फैन के कौन को पता की मस्ती ये है। हां मस्ता गांव में पतरा में लगता है तोरा 250 इस तरीके से ये लॉक हो जाएगा और ये उसी तरीके से लग जाएगा। तो देख सकते हैं ये फिटिंग हो गया और बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है। ये थोड़ा बहुत आवाज़ है लेकिन रोड पे जब चलेगा तो इसमें बिल्कुल भी साउंड नहीं रहेगा जब रोड पर ये चलेगा। और मिलते हैं ना वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।